नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? आज आपके लिए उज्जयी प्राणायाम बताएंगे। उज्जयी प्राणायाम जो कि बहुत ही लाभकारी है जठराग्नि के लिए और पाचन तंत्र के लिए, साथ ही साथ आपके कई सारी बीमारियों के लिए, हृदय संबंधी रोगों के लिए भी बहुत ही लाभदायक है। तो उज्जयी प्राणायाम के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है? सबसे पहले सिद्धासन में या पद्मासन में बैठ जाना है। इस तरह से पद्मासन लगाकर कमर सीधी, गर्दन सीधी करना है। और ये पद्मासन है आपका। दोनों में हाथों में ज्ञान मुद्रा लगा लेना है और इस तरह से ऐसे बैठना है। श्वास को मुख का संयमन करते हुए नाक से, दोनों नासिका छिद्रों से आपको श्वास को इनहेल करना है, यानी कि श्वास को लेना है। और उसमें क्या है कि श्वास आपकी जो कंठ से आवाज करती हुई अंदर जाएगी। जिस तरह से देखें, और फिर होल्ड करना है पूरी छाती, यानी दोनों लंग्स को आपको फील करने लेना है पूरी अच्छी तरह से। लंग्स जब फील हो जाए तो इस तरह से फिर आप कुंभक करेंगे थोड़ा सा, जितना शुद्धांशा 5 सेकंड, 6 सेकंड या 10 सेकंड। इसके पश्चात बाहीं नासिका छिद्र से, दाहिनी को बंद करके बाहीं नासिका छिद्र से श्वास को बाहर निकाल देना। फिर से देखें, उज्जयी प्राणायाम बहुत ही लाभकारी है, कफ नाशक है। ये हृदय विकार संबंधी रोगों का भी, अनिद्रा, आलस, मानसिक चिंता, एकाग्रता को भी बढ़ाती है। तो ये उज्जयी प्राणायाम का नित्य अभ्यास करेंगे आप तो ये बहुत लाभकारी होगा। तो अगर आपको इससे क्या है, दोनों लंग्स भी आपके काफ़ी फैलते हैं, एक्सपेंड होते हैं और कई सारी बीमारियों से इसका शोधन होता है। नमस्कार।